चढ़ गए तो देख सकते हैं यहाँ पर ये है बैरिंग आवाज़ कर रहा है। बैरिंग लगा है 2 ठो नया, तभी आवाज़ कर रहा है। तो इसको फिटिंग करेंगे आज, चल बंद कर रहे हैं। यहाँ पे जो रोटर है, रोटर का देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा उठा हुआ है, तो इसको हम ग्लाइडिंग करेंगे पहले, इसलिए थोड़ा रोक रहा है। और यहाँ पंच भी होगा। एक बात, यहाँ पे जो पीट वीडियो खोलना है वो पीट के मत खोला कीजिए, क्योंकि इससे कवर टूटता है इधर से। तो इससे अच्छा आपको एक तो एक्सिल ले आइए, हथौड़ी से ये जो छेद है यहाँ से पीटिएगा। तो ये मार देता है, देख सकते हैं कितना आसानी से खुल गया। चल, बहुत पुराना हो गया, पानी लग गया है तो थोड़ा उठ गया है। और यहाँ पर स्लॉट भी ख़राब है थोड़ा कहीं कहीं पे, तो इसका हम ग्राइंडिंग करेंगे। तो ये है ग्राइंडर, तो ये जरूर लगाइएगा, सेफ्टी जरूर लगाइएगा और काम कीजिएगा। जब भी ग्राइंडर चलाइएगा रोक के चलाइएगा, ऐसा ज़्यादा जल्दी चलता नहीं है ग्राइंडर। जो अभी देखिएगा पहले का देखिएगा कैसा था। इस जगह हल्का पंच भी लगे क्योंकि बेरिंग ढीला हो रहा है। और ये तो पता है सफ्टिंग खाया हुआ है, यहाँ पे भी पंच होगा। एक चीज़ बताना भूल गया था कि जब भी लैंडिंग करें तो कॉइल बचा के, नहीं तो कॉइल पे लगा तो कॉइल जाएगा आपका। तो इसलिए अच्छे से कीजिएगा, सेफ्टी से कीजिएगा और कॉइल बचा के। तो ये खाया हुआ है, कैसे पता चलेगा? जब आपका पीछे का बेरिंग का ये है कवर, उसे लगा के देखिएगा। देखिए हिल रहा है, अगर हिल रहा होगा तो इसका पंच होगा। अगर थोड़ा फिक्स जा रहा है तो ठीक है, इसमें अभी पंचिंग होगा। तो ये देखिए कैसे गिर जा रहा है, तो इसमें पंच होगा। पंच मारते हैं, इसका लगा के दिखाएंगे। चल हटा, बंद कर। तो जब भी मारा कीजिए काट पे मारा कीजिए। लोहा में मारने से आपका जो पंचिंग होगा वो वाला ठीक से होगा नहीं। और मैं अभी ये इस्तेमाल किया हूँ कटर, और आप पंच से भी कर सकते हैं, आपका ऊपर है किसे करना है, पंच से या ऐसे, ठीक है। आप चेक करके बताते हैं। तो अब इसको पंच करेंगे, तो मैं तो छेनी से कर रहा हूँ, आप पंच से भी कर सकते हैं। पंच यहीं पे है पर इस्तेमाल नहीं करूँगा। जितना ढीला है उतना हिसाब से मारिएगा। तो इसको तो हम प्रेस करेंगे कंप्रेसर से, क्योंकि इसका हम लोग का कोयल झड़ चुका है, पेपर देख सकते हैं। तो इसको कंप्रेसर में करेंगे प्रेस। तो आपका पेपर अगर आपके पास कंप्रेसर है तो कंप्रेसर से कीजिएगा, और पेपर झड़ रहा है तो, नहीं तो सही पीट दीजिएगा। छोड़ दीजिएगा। देखो यहाँ से एक हाथ से नहीं उठ रहा है, ये एक हाथ से उठना चाहिए, और टाइट लग रहा है तो छोड़ दीजिएगा। तो अब लगाते हैं, देखते हैं आवाज़ आता है कि नहीं। ये कौन है? बंद कर दो।
तो करते हैं फिटिंग। इसमें रबर ये स्प्रिंग लगता है पर हम नहीं लगाएंगे क्योंकि पंचिंग हुआ है और पेपर झड़ रहा है, तो इसको आराम से लगाएंगे। देखिए नहीं लग रहा है, तो एक और पीट के देखिए लग गया। तो इसमें ये डालेंगे व्हाट्सअप क्योंकि ये टूट गया है, ना ज़्यादा टाइट कट जाए तो ये टूटा हुआ है। तो दिया नीचे बस भाई बंद करो, स्टार्ट कर देंगे। ये जो है यहाँ पे कट नहीं दिया है, देख सकता है। अगर आप जब भी बाइंडिंग करने वाले होंगे तो ये वाला नहीं दिया होगा तो काट दीजिएगा यहाँ से सिलेंडर से, आपको सुविधा होगा। ये तो यहाँ निकालने में बहुत प्रॉब्लम होता है, तो इसको हम टेस्टर से निकालेंगे। तो ऐसे सब निकाल लीजिएगा, बंद कर दें। मैं इसलिए बोला क्योंकि दिक्कत देगा, क्योंकि ये देखिए निकालने टाइम में ये तार टूट जाता है, दिख रहा है यहाँ पे टूटा हुआ। तो इसको क्या करेंगे, 2 नंबर ये होगा पाइप, तो इसको काट काट के यहाँ पे डाल देंगे चारों में, इससे बॉडी शॉर्ट नहीं होगा। तो इसका तार छोटा छोटा है तो इसको छील देंगे। इसका तार ठीक है तो चलेगा, तो अब चेक करेंगे पहले। तो ठीक है, ये भी ठीक है। और कॉइल शॉर्ट भी देख लेंगे, नहीं है तो आप कैपेसिटर लगाएंगे क्लैंप। और कैपेसिटर लगाएंगे। तो इसका कनेक्शन बहुत आसान है, रेड ब्लू को कनेक्ट कर देंगे, कॉमन बना देंगे। तो आप चेक करते हैं, तो ब्लू है मैन, तो अभी ठीक घुमा, तो चेक करते हैं उठाकर। एक टेस्टर लीजिएगा, यहाँ फंसा कर इसके चेक कीजिएगा। ठीक है, देखें आवाज़ नहीं आ रहा है, पहले आवाज़ आ रहा था। तो ये बन गया, तो हो गया। तो यहाँ पर कनेक्ट कर दीजिएगा। और एक चीज़, जब ये उल्टा घूमेगा तो ये जो कॉमन है, कॉमन से रेड इधर कर दीजिएगा, इधर का इधर कर दीजिएगा, तो सीधा घूमेगा। फिर हो गया, बंद कर दो।